जटाटवीगलज्जलप्रवाहपावितस्थले गले अवलम्ब्य लम्बितां भुजङ्गतुङ्गमालिकां डमड्डमड्डमड्डमन्निनादवड्डमर्वयं चकार चण्डताण्डवं तनोतु नः शिवः शिवम्। जिनके जटारूपी वन से निकलती हुई गंगा जी की धाराएं उनके कंठ को पवित्र करती हैं, जिनके गले में बड़े बड़े सर्पों की मालाएं लटकी हुई हैं और जो डमरू की डम डम ध्वनि पर प्रचंड तांडव नृत्य करते हैं, वे कल्याणकारी शिव हमारा कल्याण करें। जटाकटा हसम भ्रम भ्रमण निलिम्प निर्झरी विलोलवीचि वल्लरी विराजमान मूर्धनि धगद धगद धगज्ज्वलल्ल लाटपट्ट पावके किशोर चंद्रशेखरे रतिः प्रतिक्षणम मम। जिनकी जटाओं के कटाक्ष में चक्कर काटती हुई गंगा जी की चंचल लहरें जिनके मस्तक पर सुशोभित हैं, जिनके ललाट की अग्नि धधक धधक कर जल रही है, ऐसे बाल चंद्रमा को मस्तक पर धारण करने वाले शिव में मेरा अनुराग प्रतिपल बना रहे। धराधरेन्द्र नंदिनी विलास बंधु बंधुर स्फुरद्दिगंत संतति ममोदमान मानसे कृपा कटाक्ष धोरणी निरुद्ध दुर्धरापदी क्वचित दिगंबरे मनो विनोदमेतु वस्तुनि। जो पर्वतराज की पुत्री माता पार्वती के विलासपूर्ण कटाक्षों से आनंदित हैं, जिनकी करुणा की दृष्टि बड़ी से बड़ी विपत्तियों को रोक देती है, ऐसे दिशाओं को ही वस्त्र बनाने वाले दिगंबर शिव में मेरा मन निरंतर आनंदित रहे। जटा मुजंग पिंगल स्फुरत फणामणि प्रभा कदम्ब कुंकुमद्रव प्रलिप्त दिग्वधू मुखे मदांध सिंधुर स्फुरत्वगुत्तरीय मेदुरे मनोविनोदमद्भुतम बिभर्तु भूत भर्तरी। जिनके जटाओं में लिपटे सर्पों के फणों की मणियों का प्रकाश दिशाओं के मुख को कुंकुम के समान चमका रहा है, जो मदमस्त हाथी की खाल का वस्त्र धारण करते हैं, उन समस्त जीवों के रक्षक भूतनाथ में मेरा मन अद्भुत आनंद प्राप्त करे। सहस्रलोचन प्रभृत्य शेष शेखर प्रसून धूलि धोरणी विधूसरांग्रि पीठ भूः भुजंग राजमालया निबद्ध जाट जूटकः श्रियै चिराय जायतां चकोर बंधु शेखरः। जिनके चरण कमल इंद्रादि देवताओं के मुकुट के फूलों की धूल से धूसरित हैं, जिन्होंने नागराज को अपनी जटाओं में बांध रखा है, वे चंद्रमा को मस्तक पर धारण करने वाले शिव हमें शाश्वत ऐश्वर्य प्रदान करें। ललाट चत्वर ज्वलद्धनंजय स्फुलिंगभा निपीत पंचसायकम नमन निलिंप नायकम सुधामयूख लेखया विराजमान शेखरम महाकपालि संपदे शिरोजटालमस्तुना। जिन्होंने अपने ललाट की धधकती अग्नि की चिंगारियों से कामदेव को भस्म कर दिया था, जिनके मस्तक पर चंद्रमा की अमृतमयी किरणें सुशोभित हैं, उन महाकपाली शिव की जटाएं कराल भाल पट्टिका धगद धगद धगज्ज्वल धनंजयाहुतिकृत प्रचंड पंचसायके धराधरेन्द्र नंदिनी कुचाग्र चित्रपत्रक प्रकल्पनैक शिल्पिनी त्रिलोचने रतिर्ममा। जिन्होंने कामदेव को अपने ललाट की धगधगाती अग्नि में आहुति बना दिया, जो माता पार्वती के श्रृंगार के एकमात्र रचयिता हैं, उन त्रिनेत्रधारी शिव में मेरी अनन्य भक्ति बनी रहे। नवीन मेघमंडली निरुद्ध दुर्धर स्फुरत कुहू निशीथिनीतमः प्रबंधबद्ध कंधरः निलिंप निर्झरी धरस्तनोतु कृत्तिवाससा गज ब्रह्मच्छिदाहरः श्रियं जगद्धुरंधरः। जिनका कंठ नवीन बादलों से घिरी अमावस्या की आधी रात के समान अंधकारमय अर्थात नील वर्ण का है, जो गंगा जी को धारण करने वाले और गजराज के अभिमान का नाश करने वाले हैं, वे जगत के पालनहार शिव हमारा ऐश्वर्य बढ़ाएं। प्रफुल्ल नील पंकज प्रपंच कालिम प्रभा वलंबि कंठ कंडली रुचि प्रबद्ध कंधरम स्मरच्छिदम पुरच्छिदम भवच्छिदम मखच्छिदम गजच्छिदांधकच्छिदम तमंतकच्छिदम भजे। जिनका कंठ खिले हुए नील कमल की श्याम आभा से सुशोभित है, जो कामदेव त्रिपुरासुर संसार के बंधनों राजा दक्ष के यज्ञ और अंधकासुर तथा यमराज का भी अंत करने वाले हैं, मैं उन महादेव का भजन करता हूँ।
अखर्व सर्वमंगला कला कदम्ब मंजरी रस प्रवाह माधुरी विजृंभणा मधुव्रतम स्मरांतकम पुरांतकम भवांतकम मखांतकम गजांतकांधकांतकम तमंतकांतकम भजे। जो कल्याणमयी माता पार्वती की कलाओं के रस का पान करने वाले भ्रमर के समान है, जो काम, त्रिपुर, भव, यज्ञ, गज और अंधकासुर के नाशक है, उन कालों के काल महाकाल को मैं भजता हूँ। जयत्वद भ्रविभ्रम भ्रमद भुजंगमश्वस द्विनिर्गमत क्रम स्फुरत कराल भाल हव्यवाट धिमित मृदंग तुंग मंगल ध्वनि क्रम प्रवर्तित प्रचंड तांडव शिवः। जिनके मस्तक पर सर्पों के फुफकारने से ललाट की अग्नि और प्रचंड हो जाती है और जो धीमी धीमी की गंभीर मंगलकारी ध्वनि पर अपना प्रचंड तांडव नृत्य करते हैं, उन भगवान शिव की सदैव जय हो। दृशद्विचित्रतल्पयोर्भुजंगमौक्तिकस्रजो रग्गरिष्ठरत्नलोष्ठयो सुहृद्विपक्षपक्षयो तृणारविन्दचक्षुषो प्रजामही महेन्द्रयो समप्रवृत्तिकः कदा सदा शिवं भजाम्यहम्। कठिन पत्थर और कोमल शैया में, सांप और मोतियों की माला में, बहुमूल्य रत्न और मिट्टी के ढेले में, मित्र और शत्रु में, तृण और कमल नयनों वाली सुंदरी में तथा प्रजा और महाराजा में समान भाव रखते हुए मैं कब उस अविनाशी सदाशिव का भजन करूँगा। कदा निलिम्प निर्झरी निकुंज कोटरे वसन विमुक्त दुर्मतिः सदा शिरस्तमंजलिम वहन विमुक्त लोचलोचनो ललाम भाल लग्नकः शिवेति मंत्रमुच्चरन् कदा सुखी भवाम्यहम्। मैं कब गंगा जी के तट पर गुफाओं में निवास करते हुए समस्त दुर्बुद्धि का त्याग कर अपने मस्तक पर हाथ जोड़े, अपनी चंचल आँखों को शांत कर और केवल शिव मंत्र का उच्चारण करते हुए परम सुख को प्राप्त करूँगा। इमं हि नित्यमेव मुक्तमुत्तमोत्तमं स्तवं पठन् स्मरन् ब्रुवन् नरो विशुद्धिमेति संततम्। हरे गुरौ सुभक्तिमाशु याति नान्यथा गतिं विमोहनं हि देहिनां सुशंकरस्य चिंतनम। जो मनुष्य इस उत्तमोत्तम स्तोत्र का नित्य पाठ करता है, श्रवण करता है या मनन करता है, वह सदा शुद्ध रहता है। उसे गुरु और भगवान शिव की अनन्य भक्ति प्राप्त होती है और वह मोह माया से मुक्त होकर परम गति को प्राप्त करता है। पूजा वसान समये दशवक्त्र गीतम यह शंभु पूजन परम पठति प्रदोषे तस्य स्थिरां रथ गजेंद्र तरंग युक्तां लक्ष्मीं सदैव सुमुखीं प्रददाति शंभु। जो व्यक्ति प्रदोष काल में शिव पूजा के अंत में रावण द्वारा रचित इस स्तोत्र का पाठ करता है, भगवान शिव उसे रथ, हाथी और घोड़ों से युक्त स्थिर लक्ष्मी और सदैव अनुकूल रहने वाला ऐश्वर्य प्रदान करते हैं। इति श्री रावणकृतं शिवतांडव स्तोत्रम संपूर्णम। हर हर महादेव। ऋषभ।